व्यूअर्स कैसे इसमें हम बनाएंगे कीमे वाले समोसे तो ये किलो के, के करीब है और हमने ले लिया है आधा किलो के करीब और तकरीबन एक किलो के, के करीब हमने बंद गोभी ले ली है काट के और हमने कुछ ले लिया है ये सबस प्याज जिसको हम पंजाबी में कहते हैं हाँ जी उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कराना भूलिएगा हर वीडियो आपको इन टाइम मिलती रहे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जी हमने तैयारी कर ली है चूल्हा हमने जला लिया है और हम हंडिया चढ़ाने लगे हैं इसके ऊपर तो ये कीमा हमने ले लिया है ये कीमा हमने पैक लिया है जो मार्केट से मिलता है खुला कीमा ये वो नहीं है इसलिए इसको हमने धोया नहीं है इसको हम इसी तरह से पकाएंगे क्योंकि ये टोटली हाइजीनिक होता है ये पहले उन्होंने धो के पैक करके रखा होता है तो इसके साथ हमने ले लिया है जीनोमोटो उसके अलावा हमने ले लिया है सफेद सिरका ले लिया है और उसके अलावा हमने सोया सॉस ले ली है और साथ में हम लेंगे अब यहाँ से काली मिर्चें और इसके साथ हम लेंगे नमक तो जी ये हमारी रेसिपी तैयार होने लगी है रमजान स्पेशल के हवाले से हमने पहले आपको समोसे बनाने सिखाए थे चिकन वाले आज हम आपको सिखाएंगे कीमे वाले तो जना तैयार हो गया है काम ये हमने चूल्हा चढ़ा दिया है अभी हम इसको इसी तरह से पकाएंगे ताकि ये कीमा जो है खुश्क हो जाए ही पानी में खुश्क होगा और साथ में हम इसकी शान को खत्म करने के लिए यानी कि इसकी बू को खत्म करने के लिए इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट तो ये जनाब ये हम तकरीबन एक चम्मच डाला है हमने और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे साथ में ताकि ये कीमा जो है बराबर इसमें अदरक लहसुन की खुशबू आ जाए और कीमे की जो अपनी स्मेल है वो खत्म हो जाए कीमे को हमने अपने ही पानी में पकाना है अभी हमने इसमें ना कोई पानी डाला है ना कोई ऑयल डाला है ये देखिए इसको हमने बिल्कुल दाने दाने कर लेना, कर लेना लेना खुश कीमे को बाजार से जो कीमा लिया जाता उसको है उसको धोना जरूरी होता है उसमें खून भी होता है लेकिन ये जो पैक्ड कीमा होता है इसको हम इसी तरह से ऐड कर लेते हैं अभी हमने ये सबस प्याज जो ले रहे हैं इसमें से हम व्हाइट हिस्सा जो है इसका भी वो सिर्फ डालेंगे जो इसकी ग्रीन साइड है जिसको पंजाबी में आप पुखे कहते हैं पूखे अभी हम नहीं डालेंगे पुखे हम इसकी बाद में डालेंगे तो ये अब चली है जनाब प्याज का व्हाइट वाला हिस्सा सबस प्याज का ये बहुत ही मजेदार होता है इसकी स्मेल बहुत मजेदार होती है खुशबू बहुत अच्छी होती है खाने में बहुत मजेदार इसकी खुशबू आती है तो ये हमने डाल दिया है जनाब इसमें पूको वाला प्याज काट के वाइट हिस्सा उसका इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे रमज़ान के हवाले से हम ये रेसिपी बना रहे हैं क्योंकि रमजान में डिफरेंट किस्म के समोसे खाने का मजा आता है बाजार के समोसे ना आप खाया करें कोशिश करें कि आप घर के बनाएं तो इसमें हमने साथ में डाल दिया है सिरका ये तकरीबन हम कोई सात से आठ टीस्पून जो है वो हम डाल रहे हैं सफेद सिरका जरा मुझे ज्यादा मजे का लगता है इसलिए मैं इसको ज़रा ज़्यादा यूज करता हूँ अगर आपको ज्यादा पसंद नहीं है तो आप इसका कम भी कर सकते हैं इसके साथ हमने इसमें डाल दिया है सोया सॉस ये भी तकरीबन छः से सात टीस्पून हम डालेंगे इसके अंदर और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक अजीनोमोटो तो, चाइनीज नमक ये हम तकरीबन चार टीस्पून डालेंगे इसमें क्योंकि कीमा जो है वो खुश्क हो रहा था काफी तो अब हम इसमें विनेगर डाल दिया और सोया सॉस डाल दिया और हमने चाइनीज नमक डाल दिया और इसमें हमने डाल दिया पोपो वाला प्याज और उसको हम अब पकाएंगे अच्छी तरह से ये देखिए ये कलर उसका चेंज हो रहा है अब और साथ में हम इसमें अब ऐड करेंगे नमक और काली मिर्चें जी हाँ तकरीबन हम इसमें चार से पांच नमक जो है टीस्पून डालेंगे और तकरीबन तीन से चार हम इसमें काली मिर्चों का डालेंगे पिसी हुई और फिर इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे काफी अच्छी खुशबू आ रही है अब क्योंकि इसमें अब प्याज भी है और सोया सॉस भी है और विनीगर भी है और इसके साथ अब हमने बाकी इसमें जो गा और कालीर्च सॉरी ऐड की है उसका बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि और उसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे अब गाजरें क्योंकि गाजरें थोड़ी सी हार्ड होती हैं ये टाइम लगाती हैं उस गलने में तो हम ये कीमे के साथ ही इनको भी तैयार कर लेंगे अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लें ताकि नमक मिर्च जो है काली मिर्ची और नमक उसमें अच्छी तरह से रच बस जाए और इक्वल इसमें टेस्ट आए और कहीं पर ढीले ना रह जाए समोसियाँ बनाने का हमने जो तरीका था वो पहली वीडियो हम बता चुके हैं हम आपको इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे और समोसियाँ आपने भरनी किस तरह से हैं अभी हम सिर्फ मटीरियल तैयार कर रहे हैं गाजरों को और कीमे को अच्छी तरह से पका लें इसमें ज़रा टाइम लगता है थोड़ा सा तो ये देखिए गाजरें जो हैं काफी हद तक नरम हो गई हैं आप देख रहे हैं कि ये ढीली हो गई हैं गाजरें पहले बड़ी हार्ड थी और अब हम इसमें डालेंगे बंद गोभी क्योंकि मुझे बंद गोभी ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं बंद गोभी इसमें ज्यादा डाल रहा हूँ इट्स डिपेंड ऑन यू कि आपको क्या चीज पसंद है आप अपनी मर्जी से इसकी रेशो कम या ज्यादा भी कर सकते हैं उसके अलावा जो मसाले हैं उनकी भी आप रेशो जैसे कहते हैं आप अपने स्वाद अनुसार जो नमक तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये सब यकजा हो जाए और एक कंप्लीट पैकेज बन जाए इनका ये ना हो कि कीमा कहीं पे कम हो और कहीं पे सब्जी ज्यादा हो तो फिर उससे मजा नहीं आएगा टेस्ट नहीं आएगा उसका मजा फिर ही आता है इसका कि जब ये सब चीजें इक्वल ही हों और बराबर इसमें मिक्स हुई हो तो फिर समोसे में भरेंगे तो आपको मजा भी आएगा अब ये देखें ये काफी हद तक पक रही हैं अभी हम इनको अच्छी तरह टाइम लगाएंगे और साथ में हमने जो सबस प्याज रखी हुई थी बचा के पुखे जो है इनकी पुखे हमने प्खो वाले प्याज की पुखे भी डाल दी है हमने और अब हम इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से बड़ी ही अच्छी खुशबू आ रही है से बड़ा ही अच्छा रंग भी निकल रहा है इनका अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि इसको अच्छी तरह से पक जाए ढांप के तकरीबन दस से 15 मिनट के लिए हम आग हलकी कर देंगे उसके बाद हम इसको चेक करेंगे ये देखिए तकरीबन ये तैयार हो चुका है हमारा मटेरियल देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है माशाल्लाह से और अब हम इसकी समोसी, पहले इसको ठंडा करेंगे और समोसे में भरेंगे और रमजान में इफ्तार में हम सब मिलके खाएंगे तो आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी टेक केयर अल्लाह हाफिज़